अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं ब्रीडिंग बुल। ये हमारे फार्म का बुल है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है, खूबसूरत है। और जो जिस माँ का ये बेटा है वो 20+ कर रही है। और ये हमारी होम ब्रीड है। हमारी एक गाय थी घर की, अच्छी क्वालिटी की, और इसको हमने सीमन रखवाया था। बहुत अच्छे रिकॉर्ड वाला है। और आगे माशाल्लाह इसके जो बच्चे हैं वो भी प्यारे हैं, खूबसूरत हैं। और ये डबल काम कर रहा है, इधर ब्रीडिंग का काम भी कर रहा है और साथ जानवरों का गोबर भी उठाने के लिए रेड़े पे काम आता है और चारा लाने के लिए भी काम आता है। दुआ करेंगे ये मुंह खुर से बचा रहे। अल्लाह निगहबान।